गुड इवनिंग प्यारे दोस्तों, मैं राकेश आप लोगों को आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। अभी अभी बिहार एसएससी से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट्स टाइपिंग संबंधित आई है कि उसका ऑफिशियली नोटिस जो जारी कर दिया गया है आज की डेट में। आप लोग वेबसाइट पर भी चेक कर सकते हैं। वैसे मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको वो नोटिस भी दिखाऊंगा और उस नोटिस में क्या क्या लिखा है वो सारी बातें करेंगे। आप लोग वीडियो में बने रहिए और अपने यदि वीडियो पसंद आए तो कृपया अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करना ना भूलें, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि बिहार एसएससी से रिलेटेड जो लेटेस्ट अपडेट होगा उनका वीडियो मैं बना करके आपके लिए डालूंगा, आप लोग को उसका नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। जैसा कि आप लोग थंबनेल में भी देख रहे होंगे कि यह खुशखबरी बड़ा न्यूज़ है और बिहार एसएससी लेटेस्ट अपडेट है कि टाइपिंग संबंधित ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया गया है। कृपया आप लोग वीडियो को अंत तक देखिए और वीडियो में बने रहिए। मैं आपको वो नोटिस अब दिखा रहा हूँ कि आखिर ये नोटिस में क्या दिया गया है, क्या क्या बातें की गई है, किस तरह से क्या क्या कंडीशंस लगाए गए हैं और क्या कंडीशंस हम लोग को फॉलो करना है टाइपिंग के रिगार्डिंग, वो सारी बातें इसमें लिखी गई है। बिहार कर्मचारी चयन आयोग, वेटनरी कॉलेज पटना 14। आज का दिनांक देख रहे होंगे कि 9 जुलाई 2021 का ये नोटिस है। आयोग कार्यालय के आवश्यक सूचना 1545 दिनांक 8/7/2021 द्वारा विज्ञापन संख्या 06060114 प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 के टंकन जांच परीक्षा से संबंधित विस्तृत कार्यक्रम आयोग के वेबसाइट पर प्रदर्शित किया गया है। उक्त अनुक्रम में टंकन जांच परीक्षा में शामिल होने वाले सभी अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि सबसे पहली बात कि परीक्षा से संबंधित विस्तृत कार्यक्रम पीडीएफ फॉर्मेट में है। अभ्यर्थी अपने परीक्षा केंद्र एवं परीक्षा तिथि के संबंध में जानकारी हेतु मुख्य परीक्षा का अनुक्रमांक डालकर सर्च करेंगे, जिससे सुगमता पूर्वक परीक्षा में सम्मिलित होने की तिथि, परीक्षा केंद्र और समय की जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा कि 4500 पेज का लगभग वो पीडीएफ है, जिसमें आपका रोल नंबर, आपका टाइपिंग का डेट और एग्जामिनेशन सेंटर और डिस्ट्रिक्ट इस तरह से दिया हुआ था। उसके बाद दूसरा बात इसमें कहा गया है कि अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि सभी परीक्षा केंद्रों पर सीसीटीवी द्वारा निगरानी की व्यवस्था की गई है। अतएव यदि कोई अभ्यर्थी कदाचार या अन्य प्रकार के अवांछित गतिविधियों में संलिप्त पाए जाते हैं तो उनके अभ्यर्थित्व को रद्द कर दिया जाएगा। यानी कि इस बार बिहार एसएससी काफ़ी टाइट होकर के एग्ज़ाम को करवाने जा रही है, टाइपिंग टेस्ट को करवाने जा रही है, ताकि कोई धांधली ना हो सके। अब जो भी अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि सूचना हेतु आयोग के वेबसाइट को हमेशा अवलोकन करते रहेंगे, यानी कि आप लोग बिहार एसएससी की वेबसाइट को टाइम टाइम पे चेक करते रहेंगे कि कोई नया नोटिस तो नहीं आया है। तो चलिए आज की वीडियो में इतना रखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।